हेलो गाइस, जैसा आपने पहले व्लॉग में देखा था कि मेरी तबीयत ख़राब हो रही है। तो आज हम बना रहे काढ़ा। तो ये होम रेमेडी। तो उसके लिए हमने दूध गर्म किया, देन अदरक, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, हल्दी और ये गुड़। फिर उसके बाद हमने हल्दी डाल दी। सॉरी। फिर ये सारे जो मसाले हमने रखे थे उसको कूट के, फिर अदरक को खींच के मसाले हमने डाल दिए सारे के सारे। फिर इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल। और एक गुड़ को हमने पीसा है। याद रखना कि गुड़ को गैस बंद करके दूध में डालना है, क्योंकि गुड़ दूध में डालेंगे तो फट जाएगा दूध। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।